कहते हैं लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। सो नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज सजवान स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है होटल ज्ञान चैनल। दोस्तों मैं इस चैनल पे फूड से रिलेटिव, होटल लाइन से रिलेटिव एंड सेफ इंटरव्यू से रिलेटिव वीडियो डालते रहता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए एंड बेल आइकन प्रेस करके रखिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। सो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है हाउ टू मेक तंदूरी चिकन। आज का जो मेन टॉपिक है वो तंदूरी चिकन है, कैसे बनाए तंदूरी चिकन। सो अगर मैंने ये वीडियो थोड़ा शॉर्ट बनाया, अगर आपको पूरी डिटेल में वीडियो बनाना चाहिए तो मेरे को कमेंट कीजिए। और अगर इसी तरह का वीडियो चाहिए, क्योंकि पिछला मैंने वीडियो बनाया था रेस में, तब आपको लॉन्ग वीडियो बन गया था, तो अगर आपको शॉर्ट में वीडियो चाहिए तो मैं इस तरह से वीडियो बनाऊँगा। कमेंट करके बताइए पहले, और ख्याल रखिए अपना। तो मिलते हैं वीडियो